अगर इस तरह से किसी के चरणों में गिरना है ना, ऐसे अगर सर को जमीन पे रख के अगर किसी को प्रणाम करना है, मैं आपसे हाथ जोड़ के विनती करता हूं कि आप अपने माता पिता को प्रणाम करिए, क्योंकि माँ बाप से बड़ा इस दुनिया में कोई नहीं होता है। वो चाहे हमारी माँ हो या आपकी माँ हो या किसी की भी माँ हो। आप इतना प्यार करते हैं मेरे से, ये मेरे लिए सौभाग्य है। और आप मेरे छोटे भाई हैं तो सीने से लगो ना यार।